जाएंगे डॉक्टर। साहब का नाम क्या है? मोहम्मद खलील। और ये कितनी देर से आप सेटअप चला रहे हैं? तकरीबन 12 साल। और आपके यहाँ पे पॉपुलर डिश जो है वो क्या है? पॉपुलर डिश अफ़गानी बोटी, मलाई बोटी, चिकन कबाब, मलाई कबाब और फिश। और ये आपका कितना पुराना सेटअप है? 12 साल पुराना। यही है या आपकी और भी ब्रांच है? नहीं, पहले ब्रांच थी सटियाना रोड पे, वो 30-35 साल पुरानी सी। तो आपकी यही एक शॉप है? हाँ, वो छड़ दी है बना ली।